राधे राधे गाइस, कैसे आप सभी लोग? आई होप आप अच्छे होंगे। तो आज मैं और मेरे पापा अपने बगीचे में घूम रहे थे ताकि हमारे सेब तोते ना खा सके। और जैसे ही हम थोड़े बड़े पहुँचे तो एक पौधे में अपनी चिड़िया ने अपना एक घोंसला बनाया था, जो कि ये रहा। और इसमें इसने अपने अंडे भी दिए थे। तो अभी पापा आपको दिखाने वाले हैं कि इसने ऐसे अंडे दिए हैं। अगर आपको दिख रहे हो अंडे तो। और अब यहाँ पे हमारी ये सेब लाल हो गए हैं। तो हम सोच रहे थे कि इसके लिए एक छोटा सा शेल्टर बनाया, पर बारिश की वजह से पर हम इसे डिस्टर्ब नहीं करना चाहते ताकि इन्हें चोट ना पहुँचे और इनका घोंसला टूटे ना। तो यहाँ से चिड़िया कहीं गई हुई है और यहाँ पे इसने अपने अंडे रखे हैं। और ये हमारा बगीचा, ये हमारे सेब का पेड़ है और ये हमारा बगीचा। यहाँ पे ये लगा रखी है। पापा ये किसका पौधा है? ये भी एप्पल का प्लांट है। बहुत छोटा है क्या? ओह, और ये हमारे पूरे प्लांट्स है एप्पल्स के, आलू के और आगे सब्जियाँ, वेजिटेबल्स लगी है। अभी ये देखिए इसे। और यहाँ अभी नहीं लगी। और यहाँ पे हमारा एक झूला है जहाँ पे हम झूलते हैं। पर अभी ये झूला है और यहाँ पे घास के बहुत है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। तो आज के लिए इतना ही। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।